हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर रिमी वर्मा। आज का वीडियो है उन लोगों के लिए जो खांसी, अस्थमा और अपने सोर थ्रोट जैसे प्रॉब्लम से परेशान हैं। आपको क्या करना है? आपको अपने दोनों हाथों को इस तरह से इंटरलॉक करना है, थम्स को। तो आपका जो इंडेक्स फिंगर है, वो इंडेक्स फिंगर आपके फोर आर्म पर जहाँ पे पॉइंट कर रहा है, ये पॉइंट है आपका लंग पॉइंट नंबर 7। इस पॉइंट को आपको सर्कुलर डायरेक्शन में घुमाना है 3 से 5 मिनट के लिए। तो आपको अपनी खांसी में बहुत आराम मिलेगा। अपना ख्याल रखिए। गुड बाय।